किसी के खर्राटे अगर आपकी भी नींद हराम कर रहे हैं, दिन भर काम के बाद रात को चैन की नींद सोने का मजा ही कुछ और है। ऐसे में आपका साथी जोर जोर से खर्राटे लेने लगे तो सारा मजा ही किरकिरा हो जाता है। फिर आप समझ नहीं पाते कि खुद सोए या साथी को उठा दे। लेकिन क्या आपको पता है आखिर खर्राटे लेने के पीछे क्या वजह है? हमारे मुंह में जो घंटी की तरह लटकता रहता है ना, वही हमारे खर्राटे की असली वजह है। खर्राटे लेने का काम उसी का है, इसे यूवुला कहते हैं। पीठ के बल सोने पे जीभ और तालू वायु मार्ग को संकुचित कर देते हैं और इसकी वजह से नींद के दौरान वाइब्रेट की आवाज पैदा होती है। साइड की तरफ सोने से इसे रोका जा सकता है। शरीर के बराबर तकिए पर सोने से भी खर्राटे कम आते हैं, क्योंकि ये बॉडी का बैलेंस एक तरफ बनाए रखता है। तो जिसको खर्राटे आते हैं वो ये जरूर ट्राई करे, ताकि आपके आसपास का माहौल खराब ना हो। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करके जाना।